नमस्कार। मेरी आज की कविता करवा चौथ के व्रत पर आधारित है। हम सभी जानते हैं कि आज देश की अधिकतर सभी महिलाएं करवा चौथ का व्रत रखती हैं। इस दिन वो अपने पति की लंबी आयु और अच्छे स्वास्थ्य की कामना करती हैं। आज भी याद है मुझे कि जब मैं छोटी थी तो इस दिन पार्क में औरतों को पूजा करते हुए देखती थी और ऐसा सुना जाता था कि इस व्रत को केवल पंजाबी महिलाएं ही रखती हैं, पर आज सभी महिलाएं करवा चौथ के व्रत को बड़े शौक से, बड़े चाव से मनाती हैं। अब मैं अपनी कविता की अधिक भूमिका नहीं बांधूंगी। प्रस्तुत करती हूँ अपनी कविता, जिसका शीर्षक है चांद फिर निकल आया। मेहंदी रचे हाथों में उसके आज गजब की फुर्ती थी। काम फटाफट वो निपटाती, ना जाने कहाँ की जल्दी थी। गांव के घर की ड्योढ़ी से मैं उसको देखा करती थी। घर के कामों में वो दिन भर खुद को उलझाए रखती थी। पर आज नहीं शिकन कोई, चेहरे पर उसकी रौनक थी। हंसते मुस्काते काम करती, बात कुछ अलग आज ही थी। पूछा जो कारण, शर्मा के बोली, दिन है आज खास बहुत बिटिया। व्रत करवा चौथ का है मेरा और सरहद से लौटेंगे आज तुम्हारे भैया। कुछ नहीं खाऊंगी और पीऊंगी मैं, पूजा कर देखूंगी चांद और फिर इन्हें इनके हाथों से पीकर घूंट पानी का उपवास तोड़ भोजन खाऊंगी मैं। राज खुशी का उसकी मैं जान गई थी। समय फिसल रहा था मुट्ठी से, खिड़की से झांकती दो आंखें उसकी कच्ची पगडंडी पर टिकी हुई थी। चांद उसका ना जाने कहाँ था, धरती का चांद तो निकल आया। चेहरा जो खिला हुआ था अब तक, वो अनजानी आशंका से मुरझाया। फोन भी कई बार लगाती उसको, पर घंटी ही केवल जाती थी। अंदर बाहर करते करते वो खुद को वजह देरी की बतलाती थी। सखियां सब उसकी सजी धजी थी। व्रत की सब ही विधि निभाती थी। पानी पीकर हम सफर के हाथों आशीर्वाद बड़ों का पाती थी। विचार बुरे देने लगे थे दस्तक, उसका मन अब डूबा जाता था। तभी तभी दरवाजा अचानक खटका और फौजी उसके सामने था। आज सोचती हूँ सभी वो बहनें सरहद पर तैनात हम सफ़र हैं जिनके, छिपाए हुए एक अनहोनी आशंका दिल में, निभाती कैसे हैं सभी कर्तव्य अपने। धन्य है वो हर स्त्री, करती है संभालती जो उसके घर और अपनों को, उसका घर जो सब छोड़ के जाता भरोसे उसके, और फिर रहता सजग तैनात सरहद पर। वो वो करता सुनिश्चित कि कोई आँच ना आए उसकी बहनों के चांद पर। करवा चौथ मनाएं माताएं भाभियाँ बहनें जीवन भर। नाज मुझे है भारत की हर स्त्री पर, करती है जो विदा अपने फौजी को सरहद पर। लेती है जिम्मेदारी सभी अपने कांधे पर,
और पोंछती है आंसू सभी से छिपाकर। वो वो करती है नाज दिल ही दिल में अपने चांद पर। जय हिंद।